ಕ್ವಾ ಪುನರಿಯ ಷಷ್ಠಿದಿಶಾರ್ಥೇನಾರ್ಥ ಪ್ರತ್ಯಗ್ರಹಣೇನ ಯಾವತ ಸರ್ವತ್ರೇವ ಷಷ್ಠಿ ಉಚ್ಚಾರ್ಯತೆ ಅಣಿಯೋ ತದ್ರಾಜಸ್ಯ ಯಯಯೋ ಶಪಃ ಇತಿ. ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ಪೂಜ್ತಾ ಹೇ ಪ್ರತ್ಯಾಖ್ಯಾನ ಸಾಧಕ ಭಾಷ್ಯ ವೋ ಕಹತಾ ಹೇ ಯಾ ಷಷ್ಠಿ ನಿರ್ದೇಶ ಕಾ ವ್ಯಾನವೃತ್ತಿ ಕರ್ನೆ ಕ್ಯಾ ಜರೂರತ್ ಹೈ ಸ್ಥಾನೀ ಕಿ ಕೋಯಿ ಜರೂರತ್ ನಹೀ ಕಿ ಜಿತನೇ ಭೀ ಸ್ಥಳ ಹೈ ಸಬ್ ಜಗ ಲುಕ್ಷ್ಣು ಲುಪ್ತ ಸ್ಥಳೋ ಮೇ ಷಷ್ಠಿ ಕಾ ನಿರ್ದೇಶ ಸ್ವಯಂ ಪಾಣಿನಿ ನೇ ಕರ್ ದಿಯಾ ಹೈ ಲಾನೆ ಕಿ ಜರೂರತ್ ಹೀ ನಹೀ. ವಾ ಪುನರಿಯ ಷಷ್ಠಿ ನಿರ್ದೇಶಾರ್ಥೇನ ಷಷ್ಠಿ ನಿರ್ದೇಶ ಕಾ ಪ್ರಯೋಜನ ಕೋ ಲೇಕರ್ ಕೆ ಯಾ ಪ್ರತ್ಯಗ್ರಹಣ ಸೇ ಕ್ಯಾ ಪ್ರಯೋಜನ ಸಿದ್ಧ ಹೋನೆ ಜಾ ರಹಾ ಹೈ. ಜಬ್ಕಿ ಜೊ ಹೈ ಸರ್ವತ್ರೈವ ಜಿತನೆ ಭೀ ವಿಧಿ ಸ್ಥಳ ಹೈ ವಹಾಂ ಸಭಿ ಜಗ ಷಷ್ಠಿ ಉಚ್ಚಾರ್ಯತೆ ಷಷ್ಠಿ ಕಾ ಉಚ್ಚಾರಣ ಆಚಾರ್ಯ ಪಾಣಿನಿ ನೇ ಕಿಯಾ ಹೈ. ಜೈಸೆ ಅಣಿಯೋ ತದ ರಾಜಸ ಬಹುಶೋ ತೇನೈಕ ಅಸ್ತ್ರಿಯಾಂ ಹೈ ನಾ ತೇನೈಕ ಅಸ್ತ್ರಿಯಾಂ ಆರ್ ಯಯೋಹ ಶ್ಚ ಅಧಿ ಪ್ರಭೃತಿ ಮೇ ಶಪ ಸಬ್ ಜಗ ಷಷ್ಠಿ ಹೈ ಇತಿ. ಸಿದ್ಧಾಂತ ಕಹತ ಹೈ ಯ ನ ಕಾಚಿತ್ ಷಷ್ಠಿ ಐಸೆ ಭೀ ಸ್ಥಳ ದಿಖಾಂಗಾ ಯಹಾಂ ಷಷ್ಠಿ ಸೂತ್ರ ಮೇ ನಹೀ ಹೈ. ಹಾಂ ಅದೇ ಜನಪದೇ ಲುಪ್ ಇತಿ ಯಾ ಸಪ್ತಮಿ ಪ್ರಥಮ ಹೈ ಷಷ್ಠಿ ಕಾ ಲುಪ್ ವಿಧಿ ಮೇ. ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ಕಹತಾ ಯಾತ್ರಾಪಿ ಪ್ರಕೃತಂ ಪ್ರತ್ಯಗ್ರಹಣ ಮನವರ್ತತೆ ಯಾವ್ಯ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಅನುಭೂತಿ ಕರ್ಲೇಂಗೆ ಪ್ರತ್ಯಯಸ್ಯ ಷಷ್ಠಿ ಕರ್ದೇಂಗೆ ಉಸ್ಗೋ. ಅಥವಾ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಅನುಭೂತಿ ಕಹಾ ಸೇ ಕರೋಗೆ ಭೈ ಯಾ ಆಗೆ ಪಿಛೆ ತನ್ ಕ್ಯಾಕತೆ ಅಧಿಕಾರ ಚಲ್ ರಹಾ ಹೈ ನಾ ಪ್ರತ್ಯಪರ್ಶಕ ಅಧಿಕಾರ ಚಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಬಹುತ್ ದೂರ ತಕ್ ಜಾನೆ ವಾಲಾ ಹೈ ಉಸ್ ವೋ ಹಮಕೋ ಮಿಲ್ ಜಾಯೇಗಾ. ಅತ್ರಾಪಿ ಪ್ರಕೃತಂ ಪ್ರತ್ಯಗ್ರಹಣ ಮನವರ್ತತೆ ವಾ ಪ್ರಕೃತಂ ಪೂಛಾ ಏಕ ದೇಶಿ ನೇ ಕಹಾ ಪ್ರಕೃತೆ ಪ್ರತ್ಯಪರ್ಶೀತಿ ಅಧಿಕಾರ ಸೂತ್ರ ಕೋ ಬತಾ ದಿಯಾ. ಆ ಪಂಚಮಾಧ್ಯಾಯ ಸಮಾಪ್ತಿ ತಕ್ ಜಾತಾ ಹೈ ನಾ ವೋ ತೋ ಅವ್ರೆ ಚೌಥೇ ಅಧ್ಯಾಯ ಕಾ ಸೂತ್ರ ಜನಪದ ಲುಪ್ ಇಸ್ರೇ ಇಸ್ಮೇ ತೋ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಅಧಿಕಾರ ಹೈ ಜೊ ಪ್ರಥಮಾಂತ ಉಪಸ್ಥಿತ ಹುವಾ ಹೈ ಅವಶ್ಯಕತಾ ಅನುಸಾರ ಉಸ್ಕೋ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಕರ್ ಲೇಂಗೆ ಹಮ. ತಬ್ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಕಹತಾ ಹೈ ನಹೀ ಭಾಯಿ ತದ್ವೈ ಪ್ರಥಮಾಂತ ದೃಷ್ಟಂ ಷಷ್ಠಿ ನಿರ್ದೇಶನ ಜೀ ಅರ್ಥ ವೋ ತೋ ಪ್ರಥಮಾಂತ ಹೈ ಯಾ ತೋ ಷಷ್ಠಿ ಕಿ ಜರೂರತ್ ಹೈ ನಾ ಉಸ್ಕೋ ಷಷ್ಠಿ ಕೈಸೆ ಭೀ ಪ್ರಣಾಮ ಕರೋಗೆ ಕೋಯಿ ಆಧಾರ ತೋ ಚಾಹಿಯೇ ಷಷ್ಠಿ ಕಿ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಕಿ ಮನಮಾನೆ ಕರ ದೋಗೆ. ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ಕಹತಾ ಹೈ ತಬ ಅಪ್ನಿ ಏಕ ದೇಶಿ ಕಾ ಜವಾಬ್ ಮೇ ಜ್ಞಾ ಪ್ರಾತಿಪದಿಕಾತ್ ಇತಿ ಏಷಾ ಪಂಚಮಿ ಪ್ರತ್ಯೇತಿ ಪ್ರಥಮ ಯಾ ಷಷ್ಠಿಂ ಕ ಪ್ರಕಲ್ಪಯಿಷ್ಯತಿ ತಸ್ಮಾಯ ಉತ್ತರಸ್ಯ ಇತಿ. ಹಾಗೇನೆ ಬಾತ್ ಹಮ್ ಕ್ಯಾ ಕರೆಂಗೆ ಜ್ಞಾ ಪ್ರಾತಿಪದಿಕಾತ್ ಅಧಿಕಾರ ಸಾಥ ಮೇ ಆ ರಹಾ ಹೈ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಪರ್ಶಕ್ಕೆ ಸಾಥ ಮೇ ಜ್ಞಾ ಪ್ರತಿಪದಿಕಾತ್ ಕಾ ಭೀ ಅಧಿಕಾರ ಆ ರಹಾ ಹೈ ಉಸ್ ಅಧಿಕಾರ ಕೈಸೆ ಹಮ್ ಪಂಚಮಿ ಕೋ ದೇಖತೆ ಹುವೆ ಇಸ್ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜೊ ಪ್ರಥಮ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಷಷ್ಠಿ ಕರ್ ದೇಂಗೆ. ಅಭೀ ಕೈಸೆ ಕರೋ ಪಂಚಮಿ ಸುನ್ನೆ ಮಾತ್ರ ಸೇ ಷಷ್ಠಿ ಮೇ ಕೈಸೆ ಕಬ್ ಪರಿಕಲ್ಪನಾ ಕರೋಗೆ ತಬ್ ಕಾರಣ ಬತಾ ದಿಯಾ. ತಸ್ಮಾದ ಉತ್ತರ ಸೇ ಸೂತ್ರ ಕಹತಾ ಹೈ ಪಂಚಮಿ ನಿರ್ದೇಶನ ಕ್ರಿಯಮಾಣ ಮಿದ ಕಾರ್ಯ ತತ್ ಅವ್ಯವಹಿತ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ ಪರ್ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ ಷಷ್ಠಿ ಅಂತ ಭೀ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ ಅವ್ಯವಹಿತಸ್ಯ ಪರಸ್ಯ ಹೈ ನಾ ವಹಾಂ ಪರ್ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಕಹತೆ ಕಿ ದೇಖೋ ತಸ್ಮಾದ ಉತ್ತರ ಸೇ ಸೂತ್ರ ಕೇ ದ್ವಾರಾ ಕಾಮ ಚಲಾಯೆಂಗೆ ಹಮ್. ತಬ್ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಕಹತಾ ಹೈ ಅರೆ ವೋ ತಭಿ ಲಗೇಗಾ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ರಯಂ ನಚ್ಚ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ಪಂಚಮ್ಯ ಪ್ರಕಲ್ಪಿಕ ಭವಂತಿ. ಅರೆ ಯಾ ಜನಪದ ಲುಪ್ ಮೇ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವಿಧಿ ಕಿಯಾ ಗಯಾ ಹೈ ಔರ್ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜ ವಿಧಿ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ವಹಾಂ ಪರ್ ಪರಿಭಾಷಾ ಸೂತ್ರ ನಹೀ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ. ಪರಿಭಾಷಾ ಸೂತ್ರ ಕಹಾಂ ಆಯೇಗಾ ಜಹಾಂ ಅವ್ಯವಸ್ಥಾ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ಅನಿಯಮ್ಯ ನಿಯಮ ಕಾರಣಿ ಭಾಷಾ ಪರಿಭಾಷಾ. ಯಹಾಂ ಸೀದೆ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಲೋಪ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಜಾ ವಿಧಾನ ಕರ ರಹಾ ಹೂಂ ಯಾ ಅನಿಯಮನ್ ಕ್ಯಾ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ಕಿ ಪರಿಭಾಷಾ ತುಮ ಲೇ ಆ ರಹೇ ಹೋ ಬೇಫಾಲ್ತೂ ಕಾ. ನಚ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ಪಂಚಮ್ಯ ಪ್ರಕಲ್ಪಿಕ ಭವಂತಿ. ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ಕೆ ವಿಷಯ ಮೇ ಪಂಚಮಿ ಪ್ರಕಲ್ಪಿಕ ನಹೀ ಹೋ ಸಕ್ತಿ ಹೈ ಇಸೆ ಪ್ರಥಮಾ ಕೋ ಷಷ್ಠಿ ತುಮ ನಹೀ ಬನಾ ಸಕ್ತೆ ಹೋ. ತಬ್ ಸಮಾಧಾನ ಬಾಧಕ ಕಹತಾ ಹೈ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ನಾಯಂ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ಯೇ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ನಹೀ ಹೋ ರಹೀ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಜೋ ವಿಹಿತ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಲುಪ್ ಮಾತ್ರ ಕರ್ ರಹಾ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವಿಧಾನ ನಹೀ ಕಿಯಾ ವಿಹಿತ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಲುಪ್ ಕರ್ ರಹಾ ಹೈ ಯೇ ಇಸಿಲೇ ಯಹಾಂ ವಿಚಾರ ಹೋಗಾ ಕಿಸ್ಕಾ ಲುಪ್ ಕರೇಗಾ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉಠೇಗಾ ಪರಿಭಾಷಾ ಆ ಜಾಯೇಗಿ. ಜೋ ಭೀ ಷಷ್ಠ್ಯಂತ ಹೈ ಷಷ್ಠ್ಯಂತ ಕೇ ದ್ವಾರ ಪ್ರದರ್ಶಿತ ಜೋ ವಿಭಕ್ತಿಯ ಪ್ರತ್ಯಯ ಹೈ ಉಸಿ ಕಾ ಲುಪ್ ಕರೇಗಾ ಯೇ ಕಹೆಂಗೆ ಅಮ್ಮ. ನಾಯಂ ಪ್ರತ್ಯವಿಧಿ ವಿಹಿತ ಪ್ರತ್ಯಯ ಪ್ರಕೃತಶ್ಚ ಅನುವರ್ತತೆ. ವಿಹಿತ ಕಿಸಿ ನ ಕಿಸಿ ಪ್ರತ್ಯಯ ಹೈ ಜೋ ಉಸಿ ಕೋ ಹಮ್ ಅನುವೃತ್ತಿ ಕರ್ ಲೇಂಗೆ. ಕೌನ್ ಹೈ ವೋ ಇಸ್ ಔರ್ ಲುಕ್ ಭೀ ಕ್ಯಾ ಹಮ್ ಕರ್ ರಹೇ ಹೈ ಅನುವೃತ್ತಿ ಕರ್ ಲೇಂಗೆ. ಔರ್ ಕಹೀಂ ಕಹೀಂ ಪರ್ ಹಮಾರೇ ಸೀದೆ ಜಿಸ್ ಜನಪದ ರೂಪದ ಲುಪ್ ಕಹಾ ಹೈ ಕಹೀಂ ಕಹೀಂ ಐಸೆ ಭೀ ಕರ್ನಾ ಪಡ್ತಾ ಹೈ ಪ್ರಕೃತಶ್ಚ ಅನುವರ್ತತೆ ಪ್ರಕೃತಿ ಕಾ ಅನುವೃತ್ತಿ ಕರ್ ದೂಂಗಾ. ಜೈಸೆ ಲವಣಾತ್ ಲುಕ್ ಹೈ ಲವಣಾತ್ ಲುಕ್ ವಹಾಂ ಕಾ ಹೈ ಉಸ್ಕಿ ಅನುವೃತ್ತಿ ಕರ್ ಲಿಯಾ ಜಾಯೇಗಾ. ಇಸ್ಲೀ ಲುಕ್ ಶ್ಲೂ ಲುಪ್ ಯೇ ತೀನೋ ಹೀ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವಿಧಿ ನಹೀ ಹೈ ವಿಹಿತ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಅದರ್ಶನ್ ಕಾ ಏಕ ನಯಾ ಸಂಜ್ಞಾ ಹೈ ಕಾರ್ಯ ವಿಶೇಷ ಕೆ ಲಿಯೇ ನಹೀ ಸಂಜ್ಞಾ ದಿ ಜಾ ರಹೀ ಹೈ ಕೇವಲ ಕಾರ್ಯ ವಿಶೇಷ ದೃಷ್ಟಿಯ ಲುಕ್ ಕಹಾನೆ ಐಸೆ ಪ್ರತ್ಯಯ ಲೋಪ ಇತ್ಯಾದಿ ಬಡಾ ಶಬ್ದ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ನಾ ನಹೀ ಪಡೆಗಾ. ಲೋಪ ಗೌರವ ಹೈ ಲುಕ್ ಲಾಘವ ಶ್ಲೂ ಲಾಘವ ಲುಪ್ ಲಾಘವ ಹೈ ಲಾಘವ ಸಂಜ್ಞಾ ಹಮ್ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ರಹೇ ಹೈ ಲೋಪ ಕಾ ಹೀ ಅನೇಕ ಕಾರ್ಯ ಕಾ ದೃಷ್ಟಿಕೋನ ಸೇ.
ये पूर्व पक्ष ने कहा। तब सिद्धांति प्रयोजन बताने वाला कहता है सर्वादेशार्थम वा वचन प्रामाण्यात्। ये प्रयोजन मान लो फिर प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम करने का प्रत्यक्ष लुक्ष्मलुप प्रत्यक्ष लुक्ष्मलुप सूत्र आरंभ करने का मुख्य प्रयोजन क्या है? कहते पूरे प्रत्यय का लोप करना। यदि लुक्ष्मलुप संज्ञा विशेष करके प्रत्यय का लोप का विधान न करूँ तो क्या हो जाएगा? कहीं आलोन्त से आ जाएगा, कहीं आधे पर से आ जाएगा, कोई आदि मात्र को लोप करेगा, कोई अंतिवर्ण को लोप करेगा, पूरे का लोप नहीं हो सकता था। और लुप संज्ञा के द्वारा हम लोप जब करेंगे पूरे का ही लोप हो जाएगा। सर्वादेशार्थम वा वचन प्रामाण्य दि सर्वादेशार्थम तरि प्रत्यग्रहण कर्तव्य लुक्ष्मलुप सर्वादेश यथा हुई थी। सर्वादेश के लिए ही इस सूत्र में प्रत्यग्रहण करना चाहिए ताकि लुक्ष्मलुप सर्वादेश यथा संपूर्ण प्रत्येक स्थान में संज्ञा द्वारा आदेश हो गए। अतः क्रियमाणे भी प्रत्यग्रहणे कथमिव लुक्ष्मलुप सर्वादेशालप्य। तब पूर्व पक्षी पूछता है भाई आप प्रत्यग्रहण करने मात्र से ही इतना अर्थ कहाँ से निकाल लिया? ये लुक्ष्मलुप संपूर्ण के स्थान में लोप रूपी कार्य आदेश करते हैं, ये कैसा लाभ हो गया? तब सिद्धांत ने जवाब दिया वचन प्रामाण्यात माने प्रत्यग्रहण सामर्थ्यात। वचन प्रमाण क्या है? इस सूत्र में जो प्रत्यय जो ग्रहण किया ये ग्रहण ही प्रमाण है कि लुक्ष्मलुप के द्वारा विहित लोप है वो संपूर्ण का लोप करता है। वह अलोन्त से आधे पर से कोई परिभाषा का गुंजाइश नहीं है। अब आया प्रदीप षष्ठी निषेधार्थत्व स्थितम एवं वार्तिक कारेण विकल्पार्थो वा शब्द प्रयुक्त सर्वादेशार्थम वा क्यों बोला? कि पहला प्रयोजन भी लगता है पूर्व पक्ष ने खंडन किया, वास्तव में खंडन नहीं हुआ है, उसका जवाब असली जब बाद में देंगे। षष्ठी पक्ष भी सही है, गलत नहीं है, इसलिए वार्तिककार ने वा कह दिया। षष्ठी निषेधार्थत्व स्थितम एव स्थित ही है वो खंडित नहीं हो गया इति वार्तिक कारेण विकल्पार्थ वा शब्द प्रयुक्त आगस्त कौंडिन्योरित्यत्र ही यदि लुग अनुवर्तते तद्देकैकस्य त्रय आदेशाः स्युः। यदि आप आगस्त कौंडिन्यो हो इसे लवणात् सुलुक लिया अनुवृत्ति कर लीजिए, कहीं सुलुक अनुवृत्ति कर लेकर लुक कर देंगे तब क्या होगा? वहाँ पर लुग अनुवर्तते तदा एकैकस्य त्रय आदेशाः स्युः, तीन तीन आदेश होने लग जाएंगे, गड़बड़ हो जाएगा। यदि सूत्र प्रत्यक्ष ग्रहण नहीं करके सर्वादेश नहीं करेंगे तो क्या क्या होगा? अतः नानुवर्त चेत तब पूर्व अनुवर्ति मत करो, दो वेव आदेशों विधीयते, दो आदेश का विधान हो जाएगा। तथा अगस्त्यादेशेन सर्वत्र भाव्यमिति आगस्तीय छात्राः इति न सिद्धति अवृद्धत्वात् प्रकृते है। तब क्या होगा? तथा अगस्त्य आदेशेन सर्वत्र भाव्यम सर्वत्र भावित होना चाहिए, तो अगस्त्य छात्रा ये रूप नहीं बन पाएगा, अवृद्धत्वात् प्रकृते है। क्या प्रकृति वृद्ध संज्ञा नहीं है, वृद्धाक्ष से छ प्रत्यय नहीं हो पाएगा, इसीलिए प्रत्यय से कहना जरूरी हो गया। प्रत्यय से तुच्छ माने, प्रत्यय से कहने के बाद क्या गोत्र अलुगची लुकी प्रतिषिध्य गोत्र अलुगची से जब लुकी का प्रतिषेध कर दिया संयोग शिष्टत्वाद लुग अभावाद अगस्त्यादेश अभावाद आगस्तिया इति सिद्ध्यति। तब लुक का प्रच्छेद होने से संयोग शिष्ट होने के तो लुक नहीं हुआ तो अगस्त्य का आदेश भी नहीं होगा, तो अपने आप अगस्त्य रूप बन जाएगा। इति षष्ठी निर्देशार्थ प्रत्यग्रहण इस षष्ठी निर्देश करने के लिए प्रत्यग्रहण करना अति आवश्यक है, वह पक्ष से खंडन नहीं हुआ। भाष्यकार तर्यर्थम वा शब्दम व्याचक्षाण षष्ठी निर्देशार्थत्व निच्छति और भाष्यकार ने तर्य कर दिया, वा कर दिया क्या लिया सर्वादेशार्थम तर्री कर दिया भाष्यकार वाकार्थ कर दिया तरी। इसे मालूम होता है षष्ठी पक्ष भाष्यकार को इष्ट नहीं है, वार्तिककार को इष्ट है इन भाष्यकार को इष्ट नहीं है। तरी अर्थम वाशब्दम व्याचक्षाण षष्ठी चार्थत्व नेच्छति सही एवं मन्यते वैसा मानते आगस्त्य कौंडिन्योरित्यत्र यस्कादिप्यो गोत्रित्यतो गोत्रग्रहणम अनुवर्तते लुग्गिति च गोत्र लुग् का भी अनुवृत्ति करेंगे तेना आगस्त्य कौंडिन्योर यो गोत्रवीत तस्य लुक् परिशिष्ट से तो प्रकृति भाग से यथासंख्यम अगस्त्य कुंडी न चावादेश सूत्रार्थ यथासंख्यम अगस्त्य कुंडी न चौ आदेश सूत्रार्थ ऐसे पंचे अथ क्रियमाणे पीति अलोन्त्यसीति वचनात् प्रत्यय तस्य प्राप्नोति भाव। प्रत्यय शब्द को ग्रहण कर भी लोगे ना तो भी क्या होगा षष्ठी निर्दिष्ट कार्य होने से अलोन्त्यस्य आ जाएगा वचन प्रामाण्यात उसे बाधने के लिए वचन प्रत्यसिति वचन सामर्थ्यात अलोन्त्यसिति बाध्यते
अनंत्य को बात दिया जाएगा। वचन प्रमाणित ब्रुवत वार्तिक कारस्यापि षष्ठी निषार्थत्वम अनवस्थितम, और वचन प्रमाणित कहते हुए वार्तिक कार का अपना षष्ठी निषार्थत्व पक्ष अनवस्थित है ऐसा मालूम होता है। तदर्थत्व ही प्रत्यसित्यस्य चरितार्थत्वात्, यदि षष्ठ्यर्थत्व ने ही प्रत्यग्रहण करना चरितार्थ हो गया तो कथम अलौंत्य विधि बाध्यते, पर अलौंत्य विधि को बाधने की जरूरत क्या थी, व्यर्थ और ज्ञापन होता है। वार्तिक कार्य पूर्णतया सहमत नहीं है षष्ठी निर्देश के प्रति। ये तथ्य नास्ति प्रयोजन, तो पूर्व पक्षी कहता है सर्वादेशार्थ प्रयोजन भी मानूंगा नहीं, क्यों आचार्य प्रवृत्ति ज्ञापयति लुक्ष्कुलुप सर्वादेश भवंती यदया लुकवा दु अध्यालिह गुहा माते पद्धंती थी लोपे प्रकृते लुकम शास्त्र। इस सूत्र में पूर्व में से लोप है प्रवृत्त है वहीं से लोपे का अनुवृत्ति आ रहा था, फिर लुक क्यों कहा, व्यर्थ होकर ज्ञापन कर देता है सर्वादेश का, क्योंकि लोपजा होगा अलंत से आप कह रहे थे अंत्य हो रहा था, अब उसका अनुवृत्ति से जब अंत में लोप हो ही रहा था फिर भी लुक ग्रहण किया, ज्ञापन करते अंत मात्र का ना हो संपूर्ण का हो ज्ञापन कर देगा। लोपे प्रकृत शास्त्री कहाँ से है लोपे, घोर लोपो लेटिवा सूत्र है, घोर लोपो लेटिवा सूत्र संख्या 72 ये 73 का है, वो 70 है 73 है। प्रदीपा विपर्यस्तु न प्रकल्पित है, विपरीत परिकल्पना नहीं हो सकती, क्यों अनुपसंजात विरोधत्वात् लोपस्तावद अंत्यादेश स्थिता, क्योंकि विपरीत में विरोध है ही नहीं इसीलिए वहाँ पर बाध नहीं हो सकता। कि होगा क्या, अंत्यादेश ही वास्तव में लोप शब्द श्रवण करते ही अंत्यादेश पक्ष खड़ा हो जाता है, ततो लुक आरभ्य माणो यद अंत्यस्य स्यात् लोपानुवृत्ति व सिद्धत्वात् लुकम न विदध्यात्, यदि अंत्य लोप मात्रिष्ठ होता जो कि लोप की अनुवृत्ति मात्र से सिद्ध है फिर आप लुक का विधान पाणिनि नहीं करते। विहितस्तो सर्वादेशत्व से ज्ञापक संपद्यते है कि फिर भी यहाँ पाणिनि ने विधान कर दिया है, इससे निश्चय होता है कि सर्वादेशत्व का ही ज्ञापन करने के लिए लुगवा दुहदी इत्यादि सूत्र में लुक को ग्रहण किया उन्होंने। ऐसे प्रयोजन वार्तिक का खंडन कर दिया पूर्व पक्षी ने, अंतिम प्रयोजन बता रहे इसका खंडन नहीं करेगा। उत्तरार्थं तो कैसे न लोपार्धातु में क्या अंत में उत्तरार्थम कह करके छोड़ दिए थे अर्धातु की का, पर यहाँ पर भी अंत में कह रहे प्रत्यक्ष जो ग्रहण किया है उत्तरार्थम, उत्तरार्थम दो उत्तरार्थम तरी प्रत्यग्रहण कर्तव्या, यहाँ भी तुकार तरी कर दिया भाष्यकार ने, फिर तो प्रत्यय जो ग्रहण किया इस सूत्र में वो आगे सूत्र का विशेष प्रयोजन के लिए पूर्व में ही प्रयोग कर दिया, जब आगे के लिए जरूरत था ही आगे में प्रयोग करना था, यहाँ ग्रहण कर से क्या होता है स्पष्टार्थ हो जाता है, मुख्य प्रयोजन आगे है और जहाँ प्रयोग हुआ वहाँ स्पष्टार्थ होता है। द्वितीय कर्तव्य कृष्ण प्रत्यय लोपे प्रत्यय लक्षण यथा सियात एक देश लोपे मा बुदिति, द्वितीय कर्तव्य अगला जो सूत्र कौन है कहा, क्योंकि प्रवचक बाधने वाले पूर्व पक्ष ने पूछा क्रियते तत्र ही वही करो ना, फिर कौन अगला सूत्र है प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम वही लिखो, प्रत्ययस्य प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम वही लिखना चाहिए, यहाँ क्यों ले आए आप। तब कहते द्वितीय कर्तव्य वहाँ प्रयोजन साधक भाषिकार है, द्वितीय कर्तव्य यानी कृष्ण प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम यथा स्यात, ताकि संपूर्ण प्रत्यय लोप में ही प्रत्यलक्षण होवे अन्यत्र न होवे, मैंने प्रत्यय लोपे प्रत्यलक्षण की तरह स्थानीय जो होता है वह भी वही होगा जहाँ संपूर्ण प्रत्यय लोप हुआ, एक देश लोप होने पर संभव नहीं होगा इस सूत्र से प्रत्यलोप प्रत्यलक्षण से। ये प्रयोजन के लिए वहाँ पर तीन तीन प्रत्यय शब्द जरूरत पड़ेगा हमको, प्रत्यय प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण तीन प्रत्यय शब्द अगले सूत्र में जरूरत है। कृष्ण प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण यथा स्या एक देश लोपे मापुदिति, जैसे आग्नित सम रायस्पोखे नग्मीय इति, दो एक वैदिक दृष्टांत एक लौकिक, आग्नित लौकिक है सम रायस्पोखे नग्मीय यह वैदिक, क्या हुआ क्या है आग्नित में आंगो यमहना, पहले सूत्र आता है वो आत्मनिर्भर कर देगा, आंगो यमहना आंग उपसर्ग हन धातु है त प्रत्यय पर है आंग हन त है आंग हन त और सीयुट आत्मनिर्भर से सुटती तो दोनों सकारों का विलोप कर लिंग स्वरूपनंत से सब चला गया ई बचा ई त प्रत्यय में बैठा हुआ है आंग उपसर्ग है अठ आ अ हन
और ईत है। अब हन के अकार का लोप हो जाएगा, उपजा का लोप, गमान खरा कितने ना लोप हो गया। आ ह न आ अ ह न धन ईत है। अब अंतरिण्येषु कुत् हो अंतरिण्येषु उसे कुत् करेंगे, कुत् करेंगे घना बन जाता है, ये बन जाएगा रूप आपका आग्नीत रूप बन जाता है, ये प्रक्रिया हो गई। यानी यहाँ समस्या क्या है, आपने प्रत्येक अवयव सकारों का लोप किया है ना, संपूर्ण प्रत्येक लोप नहीं हुआ, स्यूट की है, स्यूट का ई है, सिच लोप हो गया, स्यूट के सकार लोप हो गया और सुट का भी सकार लोप हो गया, सब सकार चल ई बच गया है। यानी यहाँ पर प्रत्येक का अवयव लोप हुआ, पूरे प्रत्येक लोप नहीं हुआ है। यदि अगला सूत्र प्रत्यय से नहीं लेते, प्रत्यय में प्रतिलक्षण के आधार पर जो लोप हुए प्रत्यय हैं उनके स्थान पर स्तंभ हो जाएगा, फिर उपजा लोपाधिकारी नहीं हो गया, रूप नहीं बन पाएगा। इसके लिए संपूर्ण लोप में ही स्थान भाव करना है, प्रत्यय प्रतिलक्षण लगाना है, अन्यत्र नहीं, ये कहने के लिए प्रत्यय से आवश्यकता है। ये कहते हैं लिंगासलोप अनंत्यस्या, सकारों को लोप कर दिया, गमहन जनक हणा लोपा किंगित अनंगी उपजा लोप करता है, क्योंकि वहाँ नकार का लोप की भी आशंका कर सकते हैं, आशंका ही भी हो सकती है, उपजालोप की निषेध होगा और न लोप क्यों हाँ न संयोग आ गया, संयोग पर में क्या है झलादि प्रत्यय पर में जो लोप हुआ है उसको स्थान भाव कर देते हैं तो झलादि प्रत्यय मिलेगा। अनुदात्तोपदेशवन तरोत्यादि नाम लोपा किंगित अनंगी उसे लोप हो जाएगा, नकार का लोप की भी प्रसक्ति है यहाँ पर, उसे बचाने के लिए हमें जरूरी है प्रत्यसवा ग्रहण करना। ये और दूसरा दृष्टांत दिया उन्होंने, वो भी गम धातु का ही लिया है, गमीय, मीय में क्या हुआ मीय, यहाँ भी समोगम इच्छाभ्याम सूत्र से क्या हो गया आत्मनिपद हो गया, आत्मनिपद का नतीजा क्या है बौड़म छंदसी से शब्द आदि प्रक्रिया हुआ, लुक हो गया शब्द का, शब्द लुक हो गया, फिर वहाँ पर इड़ वही महिंग में इट ले लो उत्तम पुरुष एक वचन इटोत हो जाएगा अबचेगा, उस स्थिति का रूप है, बाकी वही है आदेश हुआ पूर्व सालों वगैरह जो वसी उठ सुटती तो सब हो करके सभी सकार लोप हो गया, ई अ बच गया वहाँ, ई अ, ई अ में ई अ बचा है उत्तम पुरुष का, इधर गम धातु है उत्तम पुरुष एक वचन का रूप है, अब गम ई अ बचा हुआ यहाँ उपदा लोप हो जाएगा, वही सूत्र है गम आना ही लोप करेगा उपदा लोप को भी। यहाँ भी प्रश्न उठता है गम के मकार का लोप क्यों नहीं करोगे, एक देश है पूरा प्रत्यलोप नहीं हुआ ना, ये बचा हुआ है वहाँ पर प्रत्येक यह हो गया, इसीलिए तो वो रहते हुए आपको जो है म का लोप होगा, वही सूत्र अनुदात्तोपदेशवन से ही म लोप की आशंका, वह निवृत्त करने हमें क्या करना है संपूर्ण प्रत्यलोप जहाँ होगा वहीं प्रत्यलोप प्रत्यलक्षण पर लगेगा, ऐसे कहने से उस सूत्र से मकार का लोप नहीं होगा तो मीय ये रूप सिद्ध हो जाता है। प्रतिपा द्वितीय मिति लोप विशेषण अपेक्षा द्वितीय लोप विशेषण की अपेक्षा से दूसरा भी जरूरत है ना, वहाँ ना प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण उस प्रत्यलोपे की अपेक्षा से वहाँ एक और जरूरत है द्वितीय मैंने दूसरे का और जरूरत है, अर्थात सूत्र में कितना हो जाएगा तृतीयम भवती, तीन प्रत्यय शब्द आ जाएगा अगला सूत्र में, तीन प्रत्यय शब्द रहेंगे, एक देश लोप यदि अवयव क्रिया अवयव क्रिया समुदाय भी व्यपदिशते यथा पटो दग्ध थी अवयव कुछ हिस्सा चल गया तो कपड़ा ही चल गया, ऐसे लोग हल्ला मचाते एक किनारा चल जाए तो भी, आजकल तो बहुत ऐसे ऐसे कपड़े आए हुए हैं सिगरेट जला आदमी चला रहा था उसका गिर गया और छेद हो गया कपड़े में, अरे कपड़ा चल गया कपड़ा चले गया, अरे ये छोटा सा छेद हुआ है कपड़ा चल गया हल्ला मचा रहा है, क्योंकि अवयव में हुआ जो क्रिया है उसको अवयवी में भी अधिकतर लोग आरोप कर लेते हैं, एक अवयव में एक छोटा सा छेद होने मात्र से जलने मात्र से पूरा कपड़ा जल गया जैसे वार होता है, वैसे भी सिच सिच है सूट हुआ सुट हुआ ये जो हुए हैं इनमें से जो एक हिस्सा लोप हुआ सकारों का उतने से पूरे का लोप की आशंका हम कर सकते हैं और इसे प्राप्ति दिखा करके शंका हो सकता है, यथा पटो देख दी थी अवयवी पठा क्यों अवयवी संवेदा यदि तथा तस्यापि अशुद्धा उसका भी दाह मान लिया गया नत्वयम गौणो व्यपदेशा और गौण व्यवहार करके तुम तागन भी नहीं सकते गौणत्व ही सती मुख्यस्य संप्रत्यायात न कर्तव्यमेव प्रतिग्रहणम स्यात् यदि गौण होने पर भी मुख्य का संप्रत्यय होने लग जाए फिर तो गौण मुख्य न्याय भंग हो जाएगा और प्रत्यग्रहण की कोई आवश्यकता ही नहीं रह जाएगी। आग्नीत इति परत्ताद् उपदालोपे कृते पुनः प्रसंग विज्ञानाद् अन्नासिक लोप स्यात् देखिए नकार लोप की प्रसक्ति वैसे माँ में भी समझना है
युग्मा के बारे में उन्होंने बोल दिया है उद्योत में, इन्होंने नहीं बताया जो ग्मीयरू बना है ना ग्मीया, उसके लिए उद्योत ने बता दिया है, उन्होंने छोड़ दिया आंगो यमन से बता दिया, समो गमिर छाम इत्यादि बता दिए, बौलम छंद को भी दिखा दिया, संकेत कर दिया प्रक्रिया। अब अगला सूत्र आरंभ होता है प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम्। प्रथम प्रत्यग्रहण प्रयोजनाधिकरणम, प्रत्यग्रहण करने का प्रयोजन क्या है ये बताने के लिए आरंभ करते हैं। पूर्व पक्षी कहता है प्रत्यग्रहण किमर्थम, प्रत्यय शब्द ग्रहण करने की क्या जरूरत, लोपे प्रत्यलक्षणम, इतना सूत्र बना। एक तो अनुवृत्ति सार है प्रत्यय से, अभी आप निर्णय लिया प्रत्यय शब्द क्या है, उत्तरार्थ है ये सूत्र प्रत्यय से लक्षण रूपक का, प्रत्यय से एक अनुवृत्ति से आ रहा है, और दूसरा आगे है प्रत्यलक्षण, बीच में आपने प्रत्ययलोपे जो प्रयोग किया यहाँ प्रत्यय की क्या आवश्यकता, इतना ही कहिए लोपे प्रत्यलक्षण, इतना ही सूत्र बनाओ। ये पूर्व पक्ष प्रदीपा प्रत्यग्रहण विधि प्रत्यय निमित्त कार्य लोपे भवतीत्युक्ते प्रत्यासत्या प्रत्यस्यैव लोप इति विद्यासति इति प्रभावः। प्रत्यय निमित्त कार्य लोप होने पर होता है, जब प्रत्यलक्षण का क्या कर रहे हैं, प्रत्यय निमित्त कार्य, प्रत्यलक्षण का मतलब प्रत्यय निमित्त कार्य लोपे शब्द में ना, क्या लोपे शब्द उसका अर्थ करो लोपे परे भवती ये वृत्ति बनेगी, ऐसा कहने मात्र से प्रत्याशित अर्थ निकल ही जाएगा, प्रत्यस्यैव लोप प्रत्यय का लोप होने पर यह अर्थ तो निकलेगा ही, इति विद्यासत्य भाव इसे ग्रहण करने कोई जरूरत नहीं। प्रत्याशत्य न्याय मैंने ज्ञान लक्षणा सनिकर्ष न्याय से स्वतः ही ज्ञान हो जाएगा, प्राप्त हो जाएगा। समाधान भाष्यकर कहते नहीं लोपे प्रत्यलक्षणम इति यति उच्यमाने सौरथी वैहती इति गुरुपोत्तम लक्षण शंक प्रसज्येत। जब लोपे प्रत्यलक्षणम इतना ही सूत्र बनाओगे तो सौरथी वैहती इस स्थल में गुरुपोत्तम हो जाएगा और वहाँ शंक प्रत्यय की प्राप्ति होने लगेगी, गीष को बात करके ये आपत्ति दे रहे हैं। प्रत्यय से लक्षण दर्शन प्रादुर्भाव इत्यर्थ परिकल्पे तो दुच्छते, ऐसा व्याख्या मान करके प्रत्यलक्षण शब्द का यह सब शंका उठाया जा रहा है। प्रत्यय से लक्षणम, लक्षणम मैने दर्शनम, दर्शनम का और व्यर्थ कर दिया प्रादुर्भाव मैने जो लोप हो गया वो वापस प्रकट हो जाएगा, ऐसा प्रत्यलक्षण होने का मतलब क्या, जो प्रत्यय लोप हो गया है वो वापस वह है ऐसे मालूम होगा, तब कार्य होंगे। सुरतस्य विहतस्य चापत्यम गोत्रम स्त्री, इस अर्थ में अत ई इति कृते मकार नकार और भावे यथा गुरुपोत्तमत्वात् शंग भवति एवं लोपे पिस्यात्। मकार नकार और भावे यथा तथा गुरुपोत्तमत्वात् गुरुपोत्तम शंग शंग होने लगेगा लोप होने पर भी, क्या हो जाता है सुरथा का अकार लोप हो गया, सुरथा का अकार लोप हो जाता है और इधर भी आपका विहता का, विहता का भी अकार लोप हो जाएगा अति ई के परते हुए, तब तब क्या हुआ प्रत्यग्रहण हेतु सती विरुद्धत्वात् नायम अर्थोति, प्रत्यग्रहण करने पर विरुद्धार्थ होने से इसका ग्रहण नहीं कर सकते, प्रत्ययलोपे तस्य पुनः प्रादुर्भाव हेतु ये अर्थ नहीं ले सकते, एवं ही लोप विधान अर्थगम स्यात्, लोप विधान का विधान भी करना सार्थक हो जाएगा, तस्मात् प्रत्यनिमित्तम कार्यम प्रत्यलोपे भवति इति वाक्यार्थम आशक्ते, प्रत्यनिमित्त कार्य मात्र प्रत्यलोप होने पर होता है ये प्रत्यक्ष ग्रहण का विशेष अर्थ निकलेगा, नहीं तो लोप वचित वापस आने लग जाएगा, प्रत्यय आ जाएगा वापस ये अर्थ करने पड़ेगा प्रादुर्भाव हो गया दोबारा, ये अर्थ करना उचित नहीं, प्रत्यय आता नहीं है, प्रत्यय गया सो गया लेकिन उसे गए जाने पर भी तन्निमित्त जो कार्य होना है वो होगा, ये अर्थ निकालने के लिए इस सूत्र प्रत्यय शब्द लोपे का विशेषण प्रयोग करना जरूरी है। वहाँ पर हुआ क्या है वास्तव में, इतो मनुष्य जाते है, इतो मनुष्य जाते से उसे गीष प्रत्यय हुआ है, अनियोर अनारशियोर गुरुपोत्तम यो शंगोत्रे, इस उससे गोत्र अर्थ में शंग प्राप्त हो रहा था, कैसे प्राप्त हो रहा था वहाँ, क्योंकि आपने क्या किया है रम धातु से थन प्रत्यय किया, रथ बना कैसे रम धातु से थन प्रत्यय किया, थन का थ है, रम का लोप हो गया है रथ बना हुआ है ना, अब जो रथ जब बना हुआ है म जो लोप हो गया है उस स्थान पर हो जाएगी प्रत्यय कार्य के प्रति, म थ का सहयोग मिलेगा, मथा का संयोग जब से मिल गया तो र के आकार क्या हो जाएगा गुरु हो जाएगा, संयोग गुरु गुरुपोत्तम हो गया, प्राप्त गीष भाग जाएगा शंग होने पड़ेगा, वह ना हो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इतर्श कार्य के प्रति
जिस प्रत्यय को हम लोप करके उसी प्रत्यय के निमित्त में कार्य जो प्राप्त हो जाए, तो अब यहाँ क्या भिन्न प्रत्यय हो गया ना, ई प्रत्यय को लेकर के नीश आ रहा है और संयोग होकर गुरु संज्ञा होना, संग आना किसको निमित्त मान के, थन को मान कर के, ई को लेकर के नहीं ना, संयोग ही गुरु संज्ञा। गुरु संज्ञा कब हुआ, किस प्रत्यय को लेकर के, था प्रत्यय और म का संयोग को लेकर के, वो समझ सकता हूँ। जरा विहितम ही भी ऐसे ही कर रहे हैं, हन धातु है, हंध से नकार लोप हुआ है, अब वो फिर क्या करेगा, आपने जो इस प्रत्यय से लाया अपत्यर्थ ई प्रत्यय आ गया, उस ई प्रत्यय को लेकर के उसको हम संयोग कर देंगे कार्य के प्रति, और कोई भी लोप कर दिया, तन निमित्त होना कोई जरूरी नहीं। यदि लोपे सूत्र में प्रत्यय ना हो तो तन निमित्त होना कोई जरूरी नहीं, कोई भी लोप हो या कोई भी लोप में न लोप को संयोग कर दो, तो न उत्थ का न और वाक्य विरत्त त है, त का संयोग हो जाएगा, हकार के आकार गुरु हो जाएगा, संग होने लगेगा, यह आपत्ति। वो भी सूत्र हमने लिखा तो उणादि का है, वो हनी कुशी नी रमी काशिभ्य तन, इस सूत्र से। नहीं से दोष, पूर्व पक्षी कहते हैं नहीं नहीं भाई, हम आपके समाधान नहीं मानते, क्यों, नैव विज्ञायते लोपे प्रतिलक्षण भवती प्रत्यस्य प्रादुर्भाव, कहीं लोपे प्रतिलक्षण भवती का अर्थ लोप होने पर प्रत्यय दोबारा आ जाएगा, दोबारा प्रादुर्भाव हो जाएगा, ये अर्थ आपने कहाँ से निकाला, लक्षण शब्द का अर्थ प्रादुर्भाव आपने लिया, ये ठीक नहीं किया कहता है पूर्व पक्षी। खत्म तरी, तब सिद्धांत एक देशी पूछता है पूर्व पक्षी से, फिर क्या अर्थ निकलता है बाबा प्रत्यलक्षण शब्द का, प्रत्यो लक्षणम यस्य, बहुरी समास करो, प्रत्यो लक्षणम यस्य कार्यस्य तल लुप्ति भी भवति, प्रत्यय है लक्षण निमित्त जिस कार्य के प्रति, वह प्रत्येक लोप होने पर भी वह कार्य होता है, यह करो इस सूत्र का। प्रदीपा संदेह भी व्याख्यानाद करण साधनो लक्षण शब्द आश्रयशत है, संदेह होने पर हम व्याख्यान के आधार पर करण साधन लक्षण शब्द को प्रयोग, लक्ष्य लक्ष्यते अनेन इति लक्षणम, लक्ष्यते अनेन केन प्रत्ययेन, ऐसे ग्रहण हो जाएगा, अन्यथा क्रियमाणे भी प्रत्यय ग्रहणे भाव साधन आशंका न निवर्तते, हम प्रत्यय शब्द को ग्रहण करने पर भी लक्षण शब्द में भाव में लुट हुआ है ऐसी आशंका को आप निवृत्त नहीं कर पाएंगे। प्रत्यलोपे प्रत्यांतरस्य प्रादुर्भाव, एक प्रत्यय का लोप होने पर प्रत्यांतर का प्रादुर्भाव हो जाएगा, इस आशंका को आप निवृत्त नहीं कर पाओगे। यथा ग्रामणी रीति क्वी लोपे स्वाद्युत्पत्ति, देखो ग्रामणी में क्या हुआ था, क्विप पाया सर्वा पर लोप हो गया, फिर सु आपने पैदा कर दिया, दूसरा प्रत्यय पैदा हो गया, ऐसे नीलोप करते हो, कैच करते हो, क्यंग करते हो, अधिक क्या, प्रत्यय माला प्रकरण भी एक प्रकरण, अनेक मालाएं होते प्रत्येक बार, प्रत्येक बार और प्रत्यय और प्रत्यय और प्रत्यय कर सकते हैं आप। ततश्च अधोग इत्यत्र पदसंज्ञा न स्यात्, तो अधोग जो रूप बनता है वहाँ पर प्रत्यय पद संज्ञा नहीं हो पाएगा, क्यों, कर्ण साधन व्याख्यान में शरण मिति भाव, इसे कर्ण साधन में व्याख्यान ही शरण होगा। लक्षण शब्द उपादान सामर्थ्याद्वा, अथवा लक्षण शब्द का ग्रहण करने के सामर्थ्य से ही कर्ण साधन लक्षण शब्द, कर्ण साधन लक्षण शब्द है भाव प्रक नहीं होगा, अन्यथा लोपे प्रत्यय इत्युक्तम शब्द, ऐसे कह सकते थे, इन्होंने प्रत्यय लोपे समास करके कैसे प्रयोग कर दिया, अब आगे कहेंगे समास करना ही नहीं, अब जो समास करके दिखा रहे हैं ना, ये पक्ष पूर्व पक्षी ने बताया प्रत्यो लक्षण में यह बहुरी समास कर दिया, लेकिन बिना समास के अंत में आएगा पक्ष आएगा, प्रत्यय अलग लोपे अलग, अंत लोपे प्रतीत्यम लक्षण वक्तव्यम स्यात्, तब प्रयोजन करने वाला प्रयोजनांतर बता रहा है, फिर तो इदम तर्री प्रयोजनम, यह प्रयोजन मानो या शब्द में प्रत्यक्ष प्रयोग करने का, सती प्रत्यय यद प्राप्त होती तत् प्रत्यय लक्षण ने था स्यात्, प्रत्येक होने पर सती प्रत्यय इदम तर्री प्रयोजन, सती प्रत्यय यद प्राप्त होती, प्रत्येक परे रहते हुए जो जो कार्य प्राप्त होता है तत् प्रत्यय लक्षण नेता स्यात्, वह प्रत्यय लक्षण के द्वारा भी वही वही कार्य होवे, लोपोत्तर काल में प्राप्त होती तत् प्रत्यय लक्षण नम्मा भूत, कहने का तात्पर्य लोपोत्तर काल में अन्य निमित्तों को कैसे प्राप्त होने वाला जो कार्य है उनको प्रत्यय लक्षण के द्वारा न करें, ये इसका प्रयोजन है। तो पूर्व पक्ष कहता है इस व्याख्या का कहाँ लाभ है, कहाँ प्रयोजन दिख रहा है, किम प्रयोजन, ग्रामणी कुलम सेनानी कुलम, ग्रामणी कुलम सेनानी कुलम,
औत्तरपदिके ह्रस्वत्वे कृते ह्रस्वस्य प्रतिकृतित्व की तुक् प्राप्नोति स मा भूतिति। औत्तरपदिक ह्रस्वत्व कौन करता है? इको ह्रस्वो अज्ञो गालवस्य। इको ह्रस्व अज्ञो गालवस्य सूत्र है, वो क्या है? उत्तरपद का होने पर उत्तरपद निमित्तक ह्रस्व कर दिया। किसको ह्रस्व किया? ग्रामणी का नी को, सेनानी का नी को ह्रस्व कर दिया है। और ह्रस्व हो जाने के बाद आप कह सकते हैं, आप तो ह्रस्व से प्रतिकृत लगा दो कि पहले ग्रामणी शब्द ना कैसे था, क्योंकि आगे गया ही है, पिपनी में था ही हमारे पास, आगे गया हुआ है, इसीलिए उस पिपनी में तक ह्रस्व को तुक्का आगम कर दो। कहते नहीं हो सकता कि हमने नियम कह दिया जिस प्रत्यय का पर रहते हुए जो कार्य प्राप्त हुआ हो उस प्रत्यय का लोप होने पर वह कार्य को ही केवल आप प्रत्यय लक्षण से करोगे, अन्य कार्यों को नहीं करोगे। लेकिन अब यहाँ लोप हमने किसका किया है? उत्तरपद से। जब समास किया हमने ग्रामणी कुलम अस्य, अब यहाँ पर क्या हुआ? ग्रामणी सु कुल सु था, सुसुलुक हो गया, ग्रामणी कुल शब्द बना। या उत्तरपद में हमने सु किया है, ग्रामणी कुल बन गया, उसके बाद हमने प्रत्यय लाया सु पुनः समस पद से, उसका लोप हो गया या अतोम हो गया, अतोम हो गया, ब्राह्मणी कुलम बना। अब कहते इस प्रत्यय को निमित्त मान करके जो लुप प्रत्यय पहले क्विप का था उसका प्रत्यय प्रत्यक्षण कर दो। कहते नहीं, जब क्विप प्रत्यय था तब तुक प्राप्त था क्या? ग्रामणी से, ग्रामम नयति थी ग्रामणी, आपने जब बनाया सत्सु इत्या जो कला है तो सूत्र से क्विप किया आपने, वो जो क्विप के परे रहते और रस प्राप्त था क्या? नहीं। अब उसके लोप होने के बाद में अन्य कार्य करने के बाद और रस हुआ, उसे तो रस नहीं किया, दूसरे ने किया, और रस होने के बाद में पिप के लोप होने के अनंतर में त्रिपद बहुर समास की गई, वो बहुर समास करने के बाद में वो रस हुआ है। रस होने के बाद जो तुक प्राप्त हो रहा है रसकृत तुक से, उस प्रत्यय को निमित्त मान करके आप नहीं कर सकते, पिप को निमित्त मान के नहीं कर सकते। ये सूत्र के नियम बन गया, जो प्रत्यय का पर रहते हुए जो जो कार्य प्राप्त है उस प्रत्यय का लोप होने के बाद वे ही कार्य होंगे, और पिप के रहते हुए हमें ना रस प्राप्त था अतः तुक प्राप्त था। अरे पिप का लोप होने के बाद उसको प्रत्येक लोपे प्रतिलक्षण के आधार पर उसको पिप को निमित्त बना करके अब हम ना रस कर सकते हैं न तुक कर सकते। ये इनका नियम का लाभ हो गया, ये सिद्धांति ने समझाया। प्रदीपा सति प्रत्यय थी प्रत्यय शब्द अत्र लुप्त सप्तमी को निर्दिशत है, आ गया ना? प्रत्यय शब्द अत्र लुप्त सप्तमी को, प्रत्यलोपे पद नहीं है, प्रत्यय लोपे अलग अलग दो पद है। तेना प्रत्यय सति यत् कार्यम, प्रत्यय सति यत् कार्यम दृष्टम तल्लोपे भी भवती है, इसका अर्थ होगा। न च ग्रामणे इत्यत्र पिपि सति तुक् दृष्टा ह्रस्वाभावात् कृतेक्वि लोपे ह्रस्वत्वे च तुक् प्राप्ति, तदनंतरकालीन है वो तो उत्तरकालीन हो गया, इसलिए यह तुक नहीं होगा। प्रयोजन निराकरण कहता है पूर्व पक्षी, यदि तर्हि यत् सति प्रत्यय प्राप्नोति तत् प्रत्यलक्षणेन भवति, यही तुम्हारी व्याख्या स्वीकार करोगे, और लोकोत्तर कारण यत् प्राप्नोति तत् न भवति, ऐसे व्याख्या आपने कर लिया तो जगत जनगत ये रूप सिद्ध नहीं होंगे, इत्यत्र तुक न प्राप्नोति। जगत के में क्या हुआ? गम धातु था, गम गम गगम जगम हो गया है, मलोप हो गया, तुक आगम कर दो, जगत कर दिया आपने। और जनेशु गच्छति इति जनगत बना, जनेशु मध्य गच्छति ऐसा जनगत बना। यहाँ पर भी आपने क्या है, पिपचा सूत्र से इन दोनों जो में आप पिप प्रत्यय करेंगे, स्वरापरलोप करेंगे, तो करने के बाद में लोपोत्तर काल में यत्र तुगागम, लोपोत्तर काल में तुगागम हो रहा है। जब पिप था तब क्या था वहाँ पर? गम था, जगम था, और यहाँ जनगम था पिप के पर रहते हुए, उस समय रस प्राप्त ही नहीं है, उस समय तो रस प्राप्त ही नहीं हो रहा था, अगर तुक प्राप्त हो रहा था, जब रस नहीं तुक भी नहीं होगा, कि वहाँ हलंत दिख रहा है गम, तो कहाँ प्राप्त है? तो आप प्राप्त है, और लोप आदि होने के बाद में प्राप्त हुआ तो उत्तरकालीन कार्य है, पूर्व जैसे यहाँ पर भी उत्तरकालीन आपने कहा प्रत्यवर्तन नहीं लगेगी वहाँ, फिर तुक होगा नहीं, ये रूप कैसे बनेगा? इतर तुक न प्राप्त थी क्यों लोप उत्तरकाल में तुक आगमा, तस्मात नार्थ एव मर्त्यन प्रत्यग्रहण न, इसीलिए एतार्ष प्रयोजन के लिए आप जिस प्रकार का अर्थ वाला प्रत्यय सूत्र ग्रहण करना चाह रहे हैं वह कारण उचित नहीं है। जगदीदी सूत्र दिखाया है उणादि का, द्वितीय गमी ज्योत्यादि नाम
द्वे च इति गमे है क्विप, वार्तिक है 3-2-178 का। सूत्र वापरे अन्येभ्योपि दृश्यते, अन्येभ्योपि दृश्यते में वार्तिक ने परिगणना कर दिया इस चीज़ को, इन चीज़ों को गणना करके बता दिया इन इन से भी होगा, और क्या होगा वो भी बता दिया। द्वे च अत्र अंतरंगत्वात् पूर्वं निलोपा, यंत्रंगत पहले आपने जो है विलोप कर दिया, वी मैंने क्विप का भी वेरा प्रकृतस्य पूरा लोप हो गया। गम कौ इति अयम ही लोपो अंग विशेषापेक्षा बहिरंग, और गम कौ से लोप नहीं कर सकते, वो 6-4-40 का है, उसको प्राप्ति नहीं हो पाएगी क्योंकि वो अंग रूपी विशेषण को मांगता है, अंग विशेष अपेक्षत्वात् वो बहिरंग हो जाता है। भिन्न विषयत्वाच्च, और भिन्न विषय कौन थे, इन प्राप्ति न्यायालय और अपवाद भी उसको नहीं कर सकते, यदि न्यायो न भवति सति तो अस्मिन् न्याये नैव विलोप स्यात्, और ये न्याय को लागू कर दोगे विलोप भी नहीं हो पाएगा। तस्मात् सति क्विपि नातृत्व का प्राप्ति, इसे तुक्के क्विप के रहते हुए तुक्की प्राप्ति नहीं थी, अभी तो क्वी लोपे कृते लोप करने के बाद में प्राप्त होने लगता है, इसे उत्तरकाल में प्राप्ति है। और यहाँ उत्तरकाल में प्राप्ति का आपने कहा है स्थान भाव नहीं होगा, प्रत्यल प्रत्यक्षण नहीं लगेगा। आक्षेप भाष्यम कस्मान न भवती, एक देश पूछता है अरे क्यों नहीं होएगा, ग्रामणी कुलम सेनानी कुलम। समाधान भाष्य बहिरंगम रस्वत्तम अंतरंगस्तुक, वास्तव में बहिरंग कौन है, रस्व है, अंतरंग है तुक, और असिद्धम बहिरंग अंतरंग है, अपने आप जो है बहिरंगकारी जो है अंतरंग असिद्ध है, जब रस्व ही असिद्ध है तुक प्राप्ति नहीं होगा, कहानी खत्म हो जाएगी, दोषी नहीं है। इदम तरी प्रयोजना, तब यह प्रयोजन मान लीजिए कृष्ण प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण विता स्या, संपूर्ण प्रत्यलोप होने पर ही प्रत्यलक्षण होता है। एक देश लोपे मा भूति थी, दृष्टान्त वही है आग्नित संयस्पोखेण अग्निय, एक देश है ना सूट सूट तो सकार मात्र लोप, ये तो बचा हुआ है वहाँ पर। पुरुषन्न पी योगे प्रत्यय ग्रहण से प्रयोजन मुक्ता, पूर्व पक्षी कहता है आपने पूर्व योग में भी प्रत्यय ग्रहण कर यही प्रयोजन बताया था और हमने खंडन किया, याद नहीं है आपको, भूल जाते हैं। कहते अन्यतर छक्यम मकर तुम, तब समाधान भाई ठीक है भाई फिर ऐसा करो, या तो वहाँ ग्रहण करो या तो यहाँ ग्रहण करो, कोई एक जगह रखो एक जगह निकाल दो। अन्यतर जो है छक्यम अकर्तुम, एकमेव प्रत्यग्रहण सामर्थ्यात् कृष्ण प्रत्यलोप प्रतिपादने समर्थम, एक ही जगह आप प्रत्यक्ष को ग्रहण कर लो सामर्थ्य से, वही संपूर्ण प्रत्यलोप का प्रतिपादन करने में समर्थ होता है। इस तरह से प्रथम प्रत्यय का ना प्रत्यलोपे शब्द जो प्रथम प्रत्यय शब्द है उसके बारे में विचार समाप्त करते हैं। और द्वितीय प्रत्यग्रहण प्रयोजन प्रत्यलोपे प्रत्ययलक्षण, वहाँ प्रत्ययशक्तियों का वो हटाओ। अतः द्वितीय प्रत्ययग्रहण किमर्थम प्रत्ययलक्षण में दास्या वर्णलक्षण माव, अगर लक्षण कह दोगे वर्णलक्षण भी ले सकता हूँ प्रत्ययलक्षण भी ले सकता हूँ, मर्जी अपनी हो जाएगी, कोई नियामक नहीं शब्द है वहाँ पर। इति जैसे दृष्टांत क्या है, गवे हितम गोहितम रायक कुलम रई कुलम, इन जगहों में गवे हित में क्या हुआ है, चतुर्थी का लुक हो गया। गवे हित में क्या है, गो गे है ना, हित धनसु रहेगा, तब वहाँ क्या हो गया, ये जो विभक्ति लुक हो रखा है उसको लेकर शंका होगी, मुगे को लेकर के, और वर्ण कार्य प्राप्त हो जाएगा, प्रतिलोम प्रतिलक्षण क्या हो जाएगा, वर्ण कार्य प्राप्त हो जाएगा। और राया कुलम में भी ऐसे ही रई है, रई कुलम है, वहाँ राया में क्या हुआ है, गस पंचमी या षष्ठी ले लोगे धनी का कुल, तो राय यंगस लुखोर का है जब समास प्रक्रिया में, उसको प्रतिलक्षण के आधार बना करके वहाँ पर भी आत्मादेश प्राप्त हो जाए रायो हली, क्या कि कुलम है ना क है, रायो हली प्राप्त हो जाएगा। प्रत्यलोपे तल लक्षण इति उच्च माने, ऐसे कर दे प्रत्यलोपे प्रत्यशब्द नहीं दोगे तो क्या रहेगा सूत्र, वहाँ प्रत्यलोपे तल लक्षण बना देंगे, तच्छ लागू हो जाएगा, प्रत्यय एक निकाल दो तत्र लिख दो प्रत्यलोपे तल लक्षणम इति उच्यमाने प्रत्यय यत्र कार्य निमित्त भाव, सूत्रार्थ क्या निकलेगा, अब प्रत्यय सप्तमी थी लोपे सप्तमी है, वो सप्तमी को लेकर के प्रत्यय यत्र कार्य निमित्त भाव, जिस कार्य के प्रति प्रत्यय निमित्त होता है उस प्रत्यय का लोप होने पर भी वह कार्य होता है, यह अर्थ निकलेगा इसका।
यत्र कार्य निमित्त भाव प्रत्ययस्वरूप आश्रयण वर्ण रूपता आश्रयण वा चाहे अपने प्रत्ययस्वरूपता को आश्रय करके चाहे वर्ण रूपता को आश्रय करके तत्सर्वम से सकल कार्य होने लगेगा। सर्वनामनो वस्तु मात्र परामर्शित्वात् कि तल लक्षण आपने कह दिया। तत्शब्द का क्या होता है? सन्नामवाचक है, और सन्नामवाचक जो तत्शब्द होता है सभी का बोध हो जाएगा। वो मैंने वर्ण जो है लक्षण का भी बोध करेगा, प्रत्यय लक्षण को भी बोध करा देगा। वो प्रत्ययनिमित्तमेव कार्यम प्रतिलोपी भवति न वर्ण रूपता निमित्त, ये नियम कैसे बन पाएगा कि वह सन्नामवाचक शब्द तत्शब्द तो प्रत्यय ग्रहण सती। यदि हम प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षण शब्द में प्रत्यय शब्द ग्रहण कर लेता हूँ तो प्रत्ययनिमित्तमेव कार्यम प्रत्ययलोपे अर्थ निकलेगा। प्रत्ययनिमित्त कार्य ही प्रत्ययलोप होने पर होता है, ये अर्थ निकल पाएगा। न वर्ण रूपता निमित्तम, वर्ण रूपता को लेकर के जो कार्य प्राप्त है वहाँ पर अत्यदेश नहीं लगेगा। रही कुलमिति अवयवद्वारेण अत्र प्रत्ययस्यापि आयादेशं प्रति निमित्तत्वम् अस्त्येव। अवयव द्वारा जो है प्रत्यय आय आदेश के प्रति निमित्त हो जाता है। प्रत्यय कौन? घस ग्यास। घस ग्यास का जो आकार है वो आकार के कारण से क्या हुआ? रई को ये चो आय आदेश हो जाएगा, राय हो जाएगा। फिर कुलम का है लोपो व्योर बोली, यह लोप हो जाएगा, रूप बन जाएगा राकुलम। रई कुलम की जगह राकुलम हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। और वहां पर भी गोहितम नहीं बनेगा, एक को वर्ण निमित्त मान करके हम क्या करेंगे, ये चाहिए अवादेश कर देंगे। अवादेश हो गया, अब गव हे हितम, हितम के हकार को हम लेंगे ऊपर बल में, अंत वाला शल के हकार है ना वहाँ, उसको हकार मान लेंगे, फिर लोग बकार लोप हो जाएगा। फिर गोहितम रूप बनेगा, गहितम बन जाएगा, ये आपत्ति होगी। इसीलिए वहाँ प्रत्यय ग्रहण करना जरूरी है ताकि प्रत्यय निमित्त घटा सकें। अनेनैव न्यायेन, इसी न्याय से न धातुलोपार्थकीति धिन्विक्रिण्व्योर, धिन्विक्रिण्व्योर वि विचिलोपो व्योर्वलि इति वलोपस्य वल्निमित्तत्वाद् आर्धात्मक निमित्तत्व भावाद् गुण निषेधो न भवति। इसी आधार पर भी धिन्विक्रिण्व्योर इत्यादियों में भी क्या होगा, विच प्रत्यय का लोप होने के बाद में लोप व्योर से जब लोप प्राप्त होता है वह लोपस्य वल्निमित्तत्वाद् आर्धात्व निमित्त तत्व भावत लोप वैरवली केवल वल को निमित्त मानता है, आर्धात्व का तो उसकी जरूरत नहीं है, आर्ध संज्ञा का वहाँ कहीं जोड़ नहीं है। इसीलिए वल निमित्तत्वाद आर्धात्व निमित्त भावाद गुण निषेधो न भवति, गुण निषेध नहीं होगा, रूप बनते हैं। तेना इसी से एक और लाभिकार है प्रतिकार अपनी ओर से, सुधे सुकर इति न तो सुधी सुधिनो सुखी इति। सुधे बनेगा रूप संबोधन में और सुकर बनेगा, इति न तो सुधी सुधिनव ये रूप नहीं होगा और सुखी ही ये रूप नहीं बनेगा। यहाँ पर भी क्या हुआ, यहाँ थोड़ा उद्योत में देखिए तो समझ में आ जाएगा। सुधे इत्यादि जिनवी क्रिण्योर नुमी विची वलोपे अप्रतिलोपे गुणे सुना समासे सौ हल्क्यादि लोप नलोपियोर में रूपे, ये रूप से धोते हैं। हुआ क्या बता रहे हो, जिनवी क्रिण्योर अचैत्य शुद्ध करने के बाद नुम हुआ, विच का सर्वापर लोप हो गया, अप्रतिलोप हो गया, गुण हुआ, सुप्रत्यय ला गया, नहीं सु के साथ समास किया, सु के साथ धीगा समास हो गया, समास है सौ सुप्रत्यय हल्क्यादि लोप हो करके और नलोप भी हो गया, हल्क्यादि लोप नलोप योर इमे रूपे नलोप होकर के ये दोनों रूप बने हुए हैं। कौन से? सुधी और आपका सुकर, सुधी और सुकर जो शब्द बने हुए हैं इन दोनों जो में क्या है, धिन्वी धातु लिया उन्होंने, यहाँ धातु धा धातु नहीं देख चिंता है हम नहीं, धिन्वी धातु ग्रुप बना के सब शंका उठा रहे हैं, इसे मैंने यहाँ दिखाया होगा धिन्वी ये सूत्र से। अधिकतर हम लोग क्या पढ़ते हैं, सुधी शब्द देख चिंता में लेते हैं, सुष्टु ध्यायति विधि सुधी ही, वो नहीं है यहाँ पर, धिन्वी किन्वी और से हुआ धिन्वी धातु से। गुण निषेध है तो सुधिन शब्द है, गुण निषेध करने क्या हुआ, सुधीन शब्द है, इन्हन निति दीर्घ, इन्हन से दीर्घ हुआ सुधीर बनता है। शुक्र शुक्रण सर्वनाम स्थान चैती दीर्घ उपधायाश्चैती इत्व रप्रत्व सु नलोपयोर रवोरुपधाय दीर्घ दीर्घ सी भाव, ये आपत्ति थी, ये आपत्ति अपने आप दूर हो गया जब प्रत्यय प्रत्यलक्षण सूत्र में प्रत्यय ग्रहण करने से। सूत्र प्रणय ने युक्ति प्रदर्शना, इस सूत्र का प्रणयन में भी
युक्ति दिखा रहे हैं। पूर्व पक्षी आपसे किमर्थम पुनरुदम उच्चते, इस सूत्र को इतना मेहनत करके बनाने की क्या जरूरत है। पूर्व पक्षी पूछता है, अब एक पद का नहीं पूछ रहा है, पूरे सूत्र को ही जरूरत नहीं, सूत्र हटाओ। किमर्थम मैंने स्थानीयोद्भाव में सिद्ध विधि भाव, पहले स्थानीयोद्भाव से ही सिद्ध हो जाएगा ना, इस सूत्र क्या जरूरत है। उस प्रत्यय लोप होने पर भी स्थानीयोद्भाव कर दो, लोप का प्रत्यय सामने दिखेगा, स्थानीयोद्भाव से कार्य सिद्ध हो जाएगा, सब कार्य कर दो। तब सिद्धांत जवाब दे, नहीं भाई, प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण वचना सदन्वाख्यानात् शास्त्रस्य, सदन्वाख्यानात् शास्त्रस्य, प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम् इति उच्यते। क्यों? सदन्वाख्यानात् शास्त्रस्य, सत् शास्त्रेण अन्वाख्यायते, कि शास्त्र बना किस लिए, सत्य को अन्वाख्यान करना, मैंने साधुत्व का अन्वाख्यान, जो हम प्रयोग कर रहे हैं शब्द, इन शब्दों में पदों में साधुत्व का अन्वाख्यान करने के लिए व्याकरण शास्त्र बना हुआ है। सतो वा शास्त्र अन्वाख्यायकम भवति, और शास्त्र भी है तब तो वह अन्वाख्यान कर सकेगा, ये शास्त्र ही नहीं रहेगा तो अन्वाख्यान क्या करोगे आप। सद अन्वाख्यान शास्त्र से उगी दचान सन्नाम स्थान अधातो इति यही व सियात गोमंतो यो मंतो इति, कौन सूत्र कहाँ लगेगा, किसमें लगकर किस पद को साधुत्व बनाएगा, ये निर्णय करना ही तो व्याकरण का काम है। नहीं तो कोई भी सूत्र कहीं भी लगने लग जाए, व्यवस्था ही ना दोगे तो गोमान यवमान इत्यत्र न सियात, या नहीं लगा उगी दचान सन्नाम स्थान में अधातो या नहीं लगता है, या अन्य सूत्र से दीर्घाधिकारी हो रहा है। इष्यते च स्याद इति, और इष्ट तो है ही, तच्च अंतरेण यत्नम न सिद्धते, यानी बिना प्रयत्न की हो नहीं पाएगा, क्योंकि गोमान में क्या है, प्रत्यलोप हो गया ना, गोमान में सु आया, हल गया, पितर सु का लोप हो गया, पूरा खत्म, वहाँ कुछ भी नहीं है, पूरा संपूर्ण सर्वादेश हो गया लोप वहाँ पर, कार्य कुछ बचा ही नहीं। अब गोमान में फिर वो सूत्र कैसे लगेगा तुम्हारा, ये सूत्र रहते हुए हमें दीर्घ प्राप्त था क्या, गोमान थे ना, न तो संयोग है, दीर्घ तो प्राप्त नहीं, शुभ लोप हुआ, उत्तर काल में क्या हुआ, सगान लोप से तकार लोप किया आपने, उसके बाद दीर्घ हो रहा है, इसे सु को आपने जो नियम के अनुसार से चलूंगा, जिस प्रत्यय परते हुए जो कार्य प्राप्त हो जाए उस प्रत्यय लोप होने के बाद ही वह कार्य करोगे, फिर से शुभ प्रत्यय परते हुए या नाम तो को दीर्घ प्राप्ति नहीं था, शरणार्थ ने चाह दो सूत्र से कहाँ प्राप्त है, वो तो बहुत बाद में प्राप्त होने की स्थिति आएगी, प्रत्यय दीर्घ होगा ही नहीं, और उगित जान सरनाम सर जाता तो ये नहीं लगा सकते तुम, यहाँ पे इसे उगित नहीं दिख रहा है, जो उगित था वो तो गायब हो गया, तो भी लोप हो गया, तो ही तो उगित तत्व ज्ञापन कर रहा था, वो भी लोप हो गया है, ये भी सूत्र नहीं लगेगा, फिर दूर कैसे गोमान, ये प्रश्न उठा। इसीलिए तत्न यत्न, उसके लिए विशेष प्रयत्न करना पड़ेगा, क्या प्रयत्न करना पड़ा, अतः प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षण वचनम, तब सूत्र में करना पड़ा प्रत्यलोपे प्रत्यलक्षणम, अतः प्रत्यय प्रतिलक्षण विधि एवं अर्थम विधि उच्चते, इस मुख्य प्रयोजन को लेकर के बात कही गई है। प्रदीपा शास्त्रम कर्तृकरणम व शेषत्व निवक्षितम इति षष्ठीकृता, शास्त्र जो है कर्ता है या करण है, शेषत्व इसलिए व्याख्या करते हुए सामान्य षष्ठी का प्रयोग किया गया है, सत् शास्त्रेण इति, शास्त्रेण करणेन आचार्य समर्ता, देखिए कैसे व्याख्या करते हैं, आचार्य कर्ता नहीं है किसी शब्द का, पाणिनि ने शब्द थोड़ा निर्माण कर रहे हैं, शब्द तो पहले से ही है, इसीलिए कहते हैं शास्त्र रूपी करण को इस्तेमाल करते हुए आचार्य स्मर्ता है, कर्ता नहीं है। स्मर्ता सत विद्यमान वस्तु निमित्तत्व अन्वाचाष्ट है, विद्यमान वस्तु को लेकर के निमित्त होकर के अन्वाख्यान करते हैं। सतोवाइति शास्त्र सेवा विच्छेदेन प्रवर्तमान से स्वतंत्रत्व अनुवाख्यान, इसलिए शास्त्र तो अविच्छेदन आ रहा है, उसकी व्याख्या करने में आप स्वतंत्र हैं, तो व्याख्यान में अविच्छेदेन प्रवर्तमान से स्वतंत्रत्व अनुवाख्यान इति पूर्वस्माद व्याख्यानाद अस्य विशेष, पूर्व व्याख्यान से यह व्याख्यान अलग अलग व्याख्यान करते ना, इसी आधार पर करते हैं, एक व्याख्यान दिखाएंगे पहले सरल व्याख्यान दिखाएंगे, उसे दोष दे देता है, फिर उससे थोड़ा सुधारते, ये क्यों हो रहा है, ये केवल हम लोगों को समझाने प्रक्रिया में यह कर रहे हैं, समर्था जो पाणिनि और भाष्यकार वगैरह मिलकर के कार्य कर रहे हैं। न च स्थानीय भाव ने सिद्ध थी, और पूर्व पक्ष ने कहा स्थान भाव से सिद्ध हो जाएगा,
कत नहीं सिद्ध हो सकता, क्यों? जैसे अत्रिनेर इत्यादि अल्विदित्वात्, अत्रिनेर है वो अल्विधि है, सर्व प्राप्ति नहीं होगा, रूप कैसे बनेगा? इसीलिए यहाँ प्रतिरूप प्रतिलक्षण कहना जरूरी है। अस्ति प्रयोजन में तक पूर्व पक्ष की क्या वास्तव में प्रयोजन है सचमुच में? किंतर ही और क्यों नहीं है भाई, बता दिया ना तुमको, अत्रिनेर स्थान में जरूरी है, लुकी प्रत्यलक्षण साधन।